हेलो एवरीवन। तो आज का जो मेरा ऑर्डर है वो अमेज़ॉन से है। मैंने वहाँ से एक किचन का आइटम ऑर्डर करा है। तो बहुत ही ब्यूटीफुल सा और बहुत ही अच्छी डील चल रही थी उस वक्त, तो मैंने फटाफट से ऑर्डर कर लिया था। मुझे एक स्पून स्टैंड चाहिए था, मतलब कटलरी स्टैंड चाहिए था, क्योंकि मेरा पहला वाला थोड़ा सा उसके जो प्रिंट्स थे वो अब हटते जा रहे हैं, उसमें से गायब हो गए हैं। तो मैंने दूसरा ऑर्डर करा था। ये काफ़ी ज़्यादा अच्छा मुझे रिसीव हुआ है, जैसा मतलब मैंने देखा था बिल्कुल वैसा ही रिसीव हुआ है। एंड इफ़ यू ऑल्सो वांट द सेम तो आप मेरे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसका लिंक चेकआउट कर सकते हो। थैंक यू सो मच।